गुरुदेव मुर्दा जिंदा कर देंगे तुरंत। कौन? हम। तो आप शमशान में जाओ, वहीं आते हैं सारे मुर्दे। बात ये आधा अनाज का दाना नहीं बचेगा पूरे ब्रह्मांड में। गजब टोपीबाज आदमी। खुद का लड़का जिंदा क्यों नहीं किए? उस समय नहीं मालूम था, हमारे हृदय माँ विंध्यवासिनी वास करती हैं। तो अब मालूम हो गया। बात ये अब मुर्दे को जिंदा कर सकते हो? हाँ कर देंगे। तो मैं शमशान में बैठो ना। बात ये थोड़ा सन्यासी को लेना पड़ेगा ना, बात समझिए तो कर ले लो ना, जितने जल्दी हो सके ले लो। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? सब बात नहीं, बात करिए थोड़ा सा। एक तो पर्चा ऊपर दिए थे आपको, वो पर्चा पढ़ते हैं? पढ़ लिए। पूरे ब्रह्मांड में आधा अनाज का दाना नहीं बचेगा, एक भी घर से लाश नहीं निकलेगा। मतलब सब जिंदा रहेंगे? हाँ सब जिंदा रहेंगे। फिर सोचो सब जिंदा, जब जरा सोचो कि सास की सास भी जिंदा रहे तो बहुएं तो मर जाएंगी वहाँ पढ़ते पढ़ते। हम यहाँ पे तीसरी सारी सासें जिंदा रहे तो बहुएं पाँव छुदी कमर तोड़ लेंगी। यहाँ पे तीसरी बार मरना भी ईश्वर की एक व्यवस्था है। यही नहीं, अभी और सुनिए। अगर गुरुदेव हाँ द्वापर में मेरा ये मथुरा में जन्म हुआ होगा, हाँ, तो सावन आने से पहले कुत्ता जंगल चले जाएंगे। कुत्ता? हाँ पूरा। शराब तो नहीं पीते? नशा पत्ती बहुत कम करते हैं, ना के बराबर। मतलब दारू कभी कभी पीते हो? हाँ बहुत कम, ना के बराबर। मतलब कोई आपत्ति मतलब दारू पी के जिंदा करोगे मुर्दे को? अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या? ना मतलब क्या खाते तो वही सीधे बोलो ना। हाँ खाते हैं। बस इतना क्या जलेबी बना रहे हो?